بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال دخل رجل على أهله فلما رأى ما بهم من الحاجة خرج إلى البرية فلما رأت امرأته قامت إلى الرحى فوضعتها وإلى التنور فسجرته ثم قالت اللهم ارزقنا فنظرت فإذا الجفنة قد امتلأت قال وذهبت إلى التنور فوجته ممتلئا قال فرجع الزوج قال أصبتم بعدي شيئا قالت امرأته نعم من ربنا وقام إلى الرحى فذكر ذلك للنبي صلى الله تعالى عليه وسلم فقال أما إنه لو لم يرفعها لم تزل تدور إلى يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه أحمد. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک واقعہ نقل کرتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے کی بات ہے کہ ایک آدمی اپنے گھر میں داخل ہوا، فلما رآ ما بہم من الحاجت، تو جب گھر میں داخل ہوا تو بیوی بچوں کو اس نے بھوکا اور فقر اور فاقے کی حالت میں پایا، پریشان ہوا، خرج الی البریتی، ایک بیابان جنگل کی طرف نکل گیا، فلما رأت امرأته، جب عورت نے یہ دیکھا یہ منظر، قامت الی الرحا، وہ کھڑی ہو گئی چکی کی طرف، فوضعتها، اسے درست کیا اور تندور کی طرف گئی، فسجرته، اور اس میں آگ جلائی، ثم قالت، پھر کہنے لگی اللہم ارزقنا، اے اللہ ہمیں روزی عطا فرما، فنظرت فإذا الجفنة قد امتلأت، تو اچانک اس نے دیکھا کہ وہ ٹرے اور وہ برتن جو چکی کے نیچے رکھا ہوا تھا وہ آٹے سے بھر گیا، اور پھر تندور کی طرف گئی، فوجته ممتلئا، تو تندور بھی روٹیوں سے بھرا ہوا ہے. شوہر واپس آیا اور اس نے پوچھا کیا میرے جانے کے بعد کوئی کھانے کی چیز آئی ہے؟ قالت امرأته، عورت نے کہا جی ہاں آئی ہے، مر ربنا، اللہ پاک نے ہماری روزی کا بندوبست کر لیا، اور یہ سارا منظر اسے دکھایا اور بتایا. وقام الى الرحى، اور وہ شخص وہ صحابی چکی کی طرف متوجہ ہوئے، تعجب کی نگاہ سے اسے دیکھنے لگے، اور چکی کا پارٹ ہٹایا تو وہ رک گئی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ تذکرہ کیا گیا، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر یہ چکی کا پارٹ نہ ہٹاتا تو قیامت تک یہ چلتی رہتی. اس واقعے میں دو سبق ہمیں ملتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ جب وہ صحابی اپنے گھر میں آئے اور انہوں نے اپنے گھر میں فقر و فاقہ دیکھا اور گھر میں محتاجی دیکھی اور گھر والوں کی بھوک کی شدت کو دیکھا، تو بغیر کوئی بات کیے فوراً جنگل کی طرف چلے گئے اور جنگل میں جا کر اللہ سے گڑ گڑا کر مانگنے لگے، اللہ سے تعلق قائم کیا. تو اللہ پاک کی طرف اپنی مناجات میں اور اپنی ضروریات میں جب انسان رجوع کرتا ہے، یکسو ہو کر تمام دنیا کی چیزوں سے اس کی امیدیں جب کٹ جائیں، ایک اللہ پاک کی ذات عالی کی طرف اس کی امید اور آرزو لگ جائے، تو اللہ تبارک و تعالی ضرور اس کی مدد کرتے ہیں. جس طرح سے اس شخص نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے تربیت پائی ہے، اور اس تربیت کے نتیجے میں یہ عمل انہوں نے کیا کہ جنگل میں جا کر بیابان میں تنہائی میں ہو کر اللہ پاک سے مانگا. تو ہمیں بھی اپنی معروضات، اپنی ضروریات تنہائی میں ہو کر، علیحدہ ہو کر اللہ پاک کے سامنے پیش کرنی چاہیے.
दूसरा सबक ये मिलता है कि उनकी अहलिया का सबर देखिए कि जब वो घर में दाखिल हुए और घर में जब आए तो उनके हाथ में कुछ भी नहीं था, खाने पीने की कोई शय नहीं है, खाली हाथ आए। उन्होंने कोई मलामत नहीं की, उन्होंने सबर किया, उन्होंने सबर किया। और सबर करने के साथ साथ फिर अल्लाह पाक की तरफ वो भी मुतवज्जे हो गई और उन्होंने कहा अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना, ऐ अल्लाह तू हमें रोजी दे। तंदूर उन्होंने जलाना शुरू कर दिया, आग जला दी, चक्की दुरुस्त कर ली, अपने असबाब जो उनके पास थे वो उन्होंने इख्तियार किए, अपने बस में जो कुछ था वो इख्तियार किया। तंदूर का दुरुस्त करना, आग जलाना, ये इंसान के बस की है और इंसान इसी तक कर सकता है। और शोहर वो उन्होंने जो सबब उनको समझ में आया वो सबब उन्होंने रोजी का इख्तियार किया कि अल्लाह से मांगे। और इसने अहलिया ने घर के अंदर जो काम इनके करने थे के थे वो इन्होंने किए, चक्की को भी दुरुस्त कर दिया और तंदूर में आग भी जला दी। अब दोनों के दोनों अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो गए, वो जंगल में चले गए और ये घर में कह रही है अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना, अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना, अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना, ऐ अल्लाह हमें रोजी अता फरमा, हमें रोजी अता फरमा। तो जब वो आदमी वापस आए तो शर्मिंदा शर्मिंदा घर की तरफ आ रहे थे कि कोई पता नहीं बंदोबस्त हुआ होगा या नहीं होगा, घर में जाऊंगा, बच्चों का फक्र और फाका और शिद्दत एहतियाज देखूंगा, शर्मिंदगी होगी। तो अहलिया ने भी ये महसूस कर लिया कि ये घर में आ तो रहे हैं, हाथ तो खाली है और शर्मिंदा भी हैं, परेशान भी हैं। फिर अल्लाह पाक से फिर मांगा अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना, ऐ अल्लाह रोजी अता फरमा, ऐ अल्लाह रोजी अता फरमा। तो वो अहलिया चली गई, फिर उन्होंने जाके चक्की को देखा तो चक्की के पार्ट के नीचे आटा भरा हुआ है और चक्की घूमना शुरू हो गई और आटा निकलना शुरू हो गया, शुरू हो गया। और तंदूर की तरफ गई, अल्लाह तबारक ताला ने पहले से बंदोबस्त कर दिया, तंदूर के अंदर रोटियां लगी हुई मौजूद हैं। अल्लाह पाक कुदरत रखता है, जो जमीन से गल्ले निकालता है, आसमान से बारिश बरसाए, जमीन से सब्जियों को गल्लों को निकाले, वो अल्लाह कादिर मुतलक है कि आग के अंदर भी रोजी पैदा कर दे। उस अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है, एक पत्थर के नीचे से वो रोजी निकाल ले। एक दाना मौजूद है और एक ही दाने के ऊपर चक्की घूम रही है, आटा निकल रहा है, आटा निकल रहा है। अल्लाह पाक के खजाने वसीअ हैं, वो असबाब का मोहताज नहीं है। दुनिया तो दारुल असबाब है, उसने हर काम असबाब के साथ जोड़ा, लेकिन अल्लाह पाक खुद सबब का मोहताज नहीं है। वो खिलाने में, वो पिलाने में किसी सबब का मोहताज नहीं है। तो जब तंदूर को देखा वो भी रोटियों से भरा हुआ है, शोहर वापस आए घर में, आके पूछा असब तुम बादी शैया, कोई चीज मिली है? तो अहलिया ने कहा हाँ मिला, नाम मिर रब्बिना, अल्लाह पाक ने हमारी रोजी का बंदोबस्त किया। ये नहीं कहा कि आपने मांगा, आपने मेहनत की, मुशक्कत की, नहीं, फौरी अल्लाह की तरफ बात, अल्लाह की तरफ, अल्लाह ने किया, अल्लाह ने किया, हमने कुछ नहीं किया। तो नेमत आने पर इंसान अल्लाह पाक की तरफ मुतवज्जे हो जाए, ये अल्लाह ही ने किया, अल्लाह के चाहने से ऐसा हुआ। तो ये सहाबी भी ताज्जुब की निगाह से चक्की को देखने लगे और उठे और चक्की का पार्ट हटाया तो वो तो रुक गई। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने ये तज़किरा हुआ। अच्छा, चक्की का पार्ट उस वक्त जब उन्होंने हटाया जब घर के सारे बर्तन उनके भर गए, आटे से भर गए, जरूरत पूरी हो गई, अब देख रहे हैं कि चल रही है अब तक। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर ये इसे न हटाते तो क्यामत तक ये चलती रहती और लोग देखते रहते कि किस तरह से अल्लाह पाक के खजानों से रोजी का बंदोबस्त होता है। सुभान अल्लाह। एक हदीस में आया है, आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया लौ अन्न अबीदी अताउनी, काश के मेरे बंदे मेरी इताअत और फरमाबरदारी करें, अगर मेरे बंदे मेरी इताअत और फरमाबरदारी करें, लअस्कैतुहुम अल-मतर बिल-लैली, मैं रात को इन पर बारिश बरसाऊंगा, वअत्लअतु अलैहिम अश-शम्स बिन-नहार, और दिन को सूरज भी लेके आऊंगा, वलम उस्मिउहुम सौत अर-रअद, बिजली की गरज चमक इनको महसूस भी नहीं होगी। रात ही रात बारिश हो जाए और सुबह सूरज निकल आए, रात ही रात बारिश हो जाए और जमीन सैराब हो जाए और सुबह
सूरज निकल आए, किसी को पता भी ना चले कि कब बारिश हुई है, किसी को ना आवाज आए ना तकलीफ महसूस हो। जाहिर है बारिश जब होती है दिन को तो निजाम बहुत सारे रुक जाते हैं, बिजली की कड़क, बिजली की गरज, उससे इंसानों को अजियत होती है। फरमाया अगर ये मेरे बंदे मेरी इताअत और फरमाबरदारी करें तो मैं इस तरह से इन पर बारिश बरसाऊं कि इन्हें कोई तकलीफ भी ना हो। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान भी सुनिए, हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, इरशाद फरमाया इन्न रिज़्क यतलुबुल अब्द कमा यतलुबुहु अजलुहु। रिज्क इंसान को ऐसे तलाश करता है जिस तरह से इंसान को मौत तलाश करती है। मौत आकर रहेगी, रिज्क पहुंच कर रहेगा। और अल्लामा तुसीबी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस की तशरीह में ये लिखा है कि रिज्क इंसान को मौत से ज्यादा जल्दी तलाश करता है, इसलिए कि मौत उसी वक्त आएगी जब रिज्क पूरा होगा। रिज्क पूरा नहीं होगा तो मौत भी नहीं आएगी। जो दाने मुकद्दर में लिखे हुए थे अगर वो खाकर खत्म नहीं करेगा तो मौत भी नहीं आएगी। तो मेरे अजीज दोस्त और बुजुर्गों, अल्लाह पाक की तरफ रुजू होना चाहिए इंसान को हर मामले में, हर परेशानी में, हर गम में। आज कैसे हालात हैं और फ़क्र है, फाक हैं, तंगियां हैं, मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं, हर किस्म की परेशानियां हैं। इन वाकयात से क्या सबक मिलता है कि ये लोग अल्लाह पाक की तरफ रुजू किया करते थे, एक एक मामले में अल्लाह पाक से मसले हल कराया करते थे, नमाज पढ़ के मसला हल कराया करते थे, रोजा रख कर अल्लाह पाक से मसला हल कराया करते थे। आज हमसे फर्ज नमाज बमुश्किल पूरी होती है तो कैसे हमारे मसाइल हल होंगे, कैसे हमारी परेशानियां हल होंगी, कैसी हमारी तकलीफें दूर होंगी, किस तरह से मसाइब हमारे हल होंगे। मसाइब भेजने वाला भी अल्लाह है, दूर करने वाला भी अल्लाह है, रोजी के खजाने भी उसी के पास हैं और फ़क्र भी उसी की तरफ से आता है। तो इंसान को चाहिए कि हर हाल में अल्लाह पाक की तरफ रुजू करे। अल्लाह पाक हम सब के लिए अमल करना आसान फरमाए।